हेलो गाइस, फ़ोन की आवाज़ बढ़ाने के लिए वीडियो पूरी फुल देखें। फ़ोन की आवाज़ जिसकी कम हो गई है वो पूरी फुल वीडियो देखे। वीडियो देखने से पहले लाइक करें और सब्सक्राइब करें। सबसे पहले अपने फ़ोन की सैटिंग खोलें। सैटिंग खोलने तो बाद अपने एडवांस सैटिंग 'ਚ जाओ। एडिशनल सैटिंग 'ਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕਲੀਅਰ ਸਪੀਕਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋਗੇ। ਕਲੀਅਰ ਸਪੀਕਰ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ। ਕਲੀਅਰ ਸਪੀਕਰ 'ਤੇ क्लिक करके स्टार्ट करो। सॉरी मेरे ब्लूटूथ चालू है, ब्लूटूथ बंद करके अभी क्लियर स्टार्ट करो। सॉरी ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है इस करके स्टार्ट नहीं आएगा। तुम स्टार्ट करोगे तो ਤੁਹਾਡਾ हो चुका तो और 1 मिनट का सेकंड लग जाएगा और स्पीकर क्लीन हो जाएंगे। ऐसी और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें।